Come on, you can do it. अगर मैं मर गया तो ये वीडियो में मिलियन व्यूज आनी चाहिए गाइस. Billion. 2, 3. Hi guys, hope you guys are doing good. Welcome back to my channel. आज आसमान बहुत अच्छा है and we came to ride over here. मैंने सोचा ब्लॉग बना लूँ. कैसा लग रहा है मेरे को बाइक देख के? बहुत मजा आ रहा है गाइस मुझे बाइक चलाने में. बहुत मजा आ रहा है मुझे बाइक चलाने में. I'll show you the motor vlog of today. As I told you in last video, today is the day. We're gonna rock it now. With my friend. Maza, right? Yes, please do not forget. And we just came over to Smith. You can show the location and all. It's so good. Whoever are coming, just enjoy the location. Do like, share, subscribe. Yeah, do like and share. So, check box. Thanks, bro. अभी हम चलते हैं. Yeah. We're waiting for friends. निखिल वगैरह के लिए. They'll come from this way. ये रास्ता से. Then we'll go forward. This. Set my vlog. Feed on. Priorities, guys. Priorities. Oi, ले helmet वाला. हाय गाइस, पता नहीं कहाँ हम लोग गलत रास्ते आ चुके हैं. हम लोग वो लेफ्ट से आ रहा है. तुम कहाँ चला गया? लेफ्ट से लेफ्ट से राइट से आ रहा है. पागल है. राइट से आ गया. सुन ना, सुन गाइस खो गए हैं हम. राइट से आ गया था यार. ये लाइट लूम नहीं जा रहा था ना. रमेश बोला तुम्हें. अरे मेरे से बात करा. हेलो सुनना ब्रो. हेलो सुनना. वहाँ पे ना रास्ता था ना, एक लेफ्ट साइड लाइट तुम लिखा हुआ था 3 किलोमीटर. उसका वो लेफ्ट साइड आना है कि राइट साइड जाना था? किस तरफ? डोंट गो लेफ्ट ना. डोंट गो लाइट लूम. गो लाइट लूम बोल रहा है. गो लेफ्ट. अरे वहाँ से दो रास्ता है. एक लेफ्ट साइड लाइट लूम था और राइट साइड खाली था. हम राइट साइड आया हुआ है. अभी वापस आए हम. हम लोग गुम हो गए. गाइस हम गुम हो चुके. अभी वापस जाते हैं. क्या करेंगे हम लोग का. लविश प्रो राइडर लेकर आ जाएगा. पकड़. So guys, we reached the destination. अपना लोकेशन. This is the location. This is our bikes and our scooters. It's very peaceful. क्या है? Let's go up. Let's go up guys. ये पहाड़ चढ़ के हम जाएंगे. पता नहीं क्या करने हैं, लेकिन जो भी करने जाएगा आपको दिखाएंगे. Let's go guys. Enjoy with me. Guys, you know this girl, इसको इतना जोश था राइड करने का. इसके पास हेलमेट नहीं थी. ये नई हेलमेट उठा के लेके. ये नया हेलमेट. ये नया हेलमेट. You know guys, इसे कहते हैं राइडर. Are you a rider? और बाइकर. डिफरेंस क्या है भाई राइडर में? मेरे को नहीं पता. मेरे पास बाइक नहीं है. I have scooty. चल ब्रो, चलो कौन सा रास्ता किया? ड्रूबो का फॉर्म ज़रा अच्छा है. I won guys. ये दोनों हार गए. 1. You know who's the winner? Let's go. Hi guys.
वहाँ पे देखिए, वहाँ पे है भैंस, भैंस नहीं भैंस, क्या बोलते हैं उसको, भैंस की भैंस। सो हम जा रहे हैं मिलने न्यू गेस्ट और मेहमान से, चलते हैं। लेट्स गो। हमने जगह बाद में देगा। हेलो गाइस, हम लोग वो वाली पहाड़ी से है, वो लोग वो वाली ऊपर वाली पहाड़ी से इतनी दूर देखो, यहाँ से एकदम इतनी यहाँ तक चल के है। सोचा तो था 5 मिनट लग गया, बट एक्चुअली 10-15 मिनट ही लग गया हम लोग आने में। फाइनली डेस्टिनेशन हम जाए, गाय दिखाई दे रहा है गाइस, हम लोग जाते मिलने गाय अपना बच्चा को दूध पिला गाय से, वो देख बच्चा को दूध पिलाते हो गाइस। हम जाते हैं गाय से मुलाकात करेंगे, पहली मुलाकात गाय से। सो रोमांटिक गाइस, let's go. It's very windy, it's beautiful also, so much of beautifulness. This is crops, beautifulness, yes, beautifulness. Let's go. जा रहे हैं गाय को हम लोग लेगा ब्लॉग में। बच्चा वाला गाय मेरे को देख के भाग जाएगा, बोलेगा शेर आया है। मेरे पार्टनर को डर लगते हुए हम आ चुके हैं, देखो बहुत सामने है। गाय हम लोग को मार दिया, वो गाय हमें किलर लुक दे रहे हैं। गाय किलर लुक्स देते हुए, क्योंकि दिखने में ब्लैक पहना हुआ है। गाइस ब्लैक, तो गाय चल रहा है। I'm not being racist, but guys black कपड़े को पहनते हैं। चलो गाइस से मिलवाते हैं आपको। Hi guys, hello guys, so much of guys, GUI वाला यहाँ पर है, GUI and this is GAI, sorry GAI, yes, DAI, they are giving us killer looks. that's watching the, hello guys, pleasure having you in my vlog, please say something, see you guys। नहीं रुक जा, 2 मिनट बात करके चलते हैं। गैस हम आ चुके हैं, देखो गाइस, ओहो यहाँ पे बच्चे हैं, ये वो देखो हमें देखते हुए गाइस को देखते हुए। थंबनेल देखो हमारी तरफ आते हैं गाइस भाग, अभी इधर आ दिया भाई मेरे को, भाई इधर आ दिया तू मेरे को, सॉरी गाइस। अभी हमें लगता है हमारी सेफ्टी कम थी यहाँ पे, हमें थोड़ा भागना पड़ेगा। देखो वो गाय मुझे देखते हुए, गाय हमें अटैक सोचते हुए थोड़ा सा आगे जाएगा इस तरफ से। नहीं, नो वायलेंस गाइस, नो वायलेंस काफ़ी इतना। सो हमें अपनी सेफ्टी का ध्यान रखते हुए, हम लोग ये लाइन क्रॉस नहीं कर सकते, हमारी सेफ्टी का ध्यान रखते हुए अभी हम लोग को बैक ऑफ करना पड़ेगा। और थोड़ा ईगो भी आ चुका था, क्योंकि गाइस थोड़े वायलेंट हो गए, थोड़ा पोसेसिव हो गए हमारी तरफ। सो वी डोंट वांट एनी सॉर्ट ऑफ वायलेंस विद देम। सो चलते हैं, सी आर वेरी चिल गाय, सो वी लीव नाउ गाइस। हमें यहाँ पे टनल डिस्कवर किए, इधर टनल डिस्कवर किए, हम लोग भी टनल में घुसने वाले हैं। सी न्यू टनल ओवर हियर, ये देखो टनल गाइस बहुत लंबा है टनल। ओह so guys, do you think we can go over there? let's try guys. Guys, I'm over here. Oh, see, I got stones over here. Wow. टट्टी उधर बच्चा Guys, समझाते हुए इसी तरह से अंदर भी है टनल में, चलते हैं, let's go। हमारे साथी ये टनल में गन मार रहा है गाइस, अटक चुके हैं, चलो अभी हम निकलेंगे, चलो। गाइस हमने, वाओ सो ब्यूटीफुल व्यू, फाइनली वी आर आउट गाइस। बहुत ज़्यादा तकलीफ हुआ हमें, अंदर सांस तक थी वहाँ पे हमारी, तो एक मौके पे, पर बहुत ज़्यादा लंबा टनल था। आपको दिखाते हैं, यहाँ से घुसते हैं और यहाँ से निकलते हैं। Love you God.
मेरे हमारे दोस्त को एंग्जाइटी होते हुए फूल देख के ये फूल देख के हम फूल तोड़ देंगे अभी। मेरा और फूल आने से हम तोड़ देंगे। दिखाते रहो फूल। तो वो हम लोग का स्कूटी में कराएंगे बाद में। फूल फुल फॉर यू फुल। हाय गाइस, हम आ चुके हैं आफ्टर राइड। चोरी कराएगा आपने। Now we'll show you some eating stuff. We're going to eat. Let's go guys. How was the ride? Fine. We are riders. चल गाइस, ये ज़ेंदेवाला स्कैन से कोई वाईफाई से स्कैन करते हुए कोई सच में एक्सपेक्ट करते हैं कि ज़ेंदेवाला क्यों आज इन लोगों को वाईफाई मिलेगा। सो गाइस, हम खाते हुए This was the day for today. खाना पीना खाया, थोड़ा बिस्किट किया, थोड़ा ज़्यादा फिर बढ़िया मिल गया गाइस। गाइस टेबल हो गया गाइस। सो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। बस मिलते मिले, बहुत मज़ा आया राइड वाइड करके। आज भी लोग डरे भी बहुत ऐसे कि Aesthetic friend of ours. So guys, thanks for watching my video. Do like, share, subscribe to my channel. Stay tuned. Stay tuned. Peace out guys. Peace out. Get down, Forever, guys. guys. For our gang.